ये है सैमसंग गैलेक्सी Z Flip 4 स्मार्टफोन। करते हैं इसकी अनबॉक्सिंग। सबसे पहले ओपन करते हैं इसका बॉक्स एंड ओपन करते ही हमारे सामने देखने को मिलता है कि ये छोटा सा यूजर मैनुअल। एंड सेकंड थिंग जो मुझे देखने को मिली है वो है हमारा स्मार्टफोन। इसमें थोड़ी सी रैपिंग है। सबसे पहले इसकी रैपिंग को हटा लेते हैं एंड फिर आगे की चीजों को देखते हैं। जो इसका इन हैंड फील है वो मुझे बहुत ही ज्यादा बेटर लग रहा है। मतलब बिल्कुल एक ऐसा लग रहा है जैसे कि कोई प्रीमियम चीज रखी हो। वैसे तो है ये चीज प्रीमियम। साथ ही इस बॉक्स के अंदर हमें देखने को मिलती है एक टाइप सी केबल और साथ ही सिम इजेक्टर देखने को मिल जाता है। देखने में तुम खुद ही देख सकते हो कितना तगड़ा स्मार्टफोन लग रहा है और इसकी जो फोल्डेबिलिटी है उसमें भी बहुत ज्यादा मजा आ रहा है मुझे। इसी तरह की वीडियोस देखने के लिए सब्सक्राइब जरूर कर दो।